दोस्तों, आज हम एक विशेष आनंदप्रद वीडियो बनाने जा रहे हैं। आशा है आप सबको ये बहुत पसंद आएगा। आप और हम बहुत सी बार अचानक छींक देते हैं, तो छींकना आपका ख़ास क्यों है, इस विषय पर आज हम वीडियो बनाने जा रहे हैं। दुनिया भर में लोग छींकते एक जैसे, लेकिन आवाज़ें अलग अलग निकालते हैं और इसे कहते हैं स्नीज़ ऑनोमेटोपोइया, जिसका सरल सा मतलब है चीखने में हुई कुदरती आवाज़, जो देश, स्थान और व्यक्ति पर निर्भर कर सकती है। असल में 160 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से आई छींक और कुछ नहीं नाक में घुसे अवांछित सूक्ष्म कणों को बाहर फेंकने के लिए की गई प्रतिक्रिया है, जिस पर हमारा कोई नियंत्रण नहीं होता। भारत में लोग छींकते हैं तो आवाज़ निकलती है आछी, जबकि अमेरिका में कोई छींके तो आवाज़ आती है आछू। आइए देखें दुनिया भर में लोग छींकते समय कैसी अलग अलग आवाज़ें निकालते हैं। छींक के बदले खास प्रतिक्रिया होती है अलग अलग देशों में। आइए देखते हैं। अंग्रेज़ी बोलने वाले लोग अंग्रेज़ छींकने पर कहते हैं ब्लेस यू या गॉड, ईश्वर आप पर कृपा करें। ग्रीक और रोमन में लोग कहते हैं वेनिस द ओमेन, अच्छा शगुन हो। जर्मन लोग कहते हैं जैसुदेई, आपको अच्छी सेहत मिले। एवं जर्मनी वाले लोग कुछ और भी कहते हैं, जैसे जुलू भाषी आई एम नाउ ब्लेस्ड, मुझ पर कृपा हुई। और आइए देखते हैं भारतीय लोग क्या कहते हैं, जियो या फिर राम। एक बार छींकने में क्या होता है, आइए देखते हैं। एक बार छींकने में करीब 40,000 से ज़्यादा सूक्ष्म बूंदें या ड्रॉपलेट्स हवा में 160 किलोमीटर से ज़्यादा की गति के साथ घुल जाती है। कुछ स्टडीज से पता चला है कि छींकने की गति 960 किलोमीटर प्रति घंटा तक हो सकती है। अमूमन सामान्य और रोगमुक्त अवस्था में दिन में तकरीबन 7 बार छींक आती है, लेकिन श्वसन तंत्र के संक्रमण में ये बढ़कर 100 बार से ज़्यादा हो सकती है और सुरक्षा न लेने पर आसपास के लोगों को भी बीमार कर सकती है। आइए अब देखते हैं कि दुनिया भर में लोग छींकने को क्या क्या कहते हैं। फ्रांस में आछुम कहते हैं, स्पेन में अच्छू या हाचिस कहते हैं, इटली में इच्चू, जर्मनी में हाची, फिनलैंड में अशु, पोलैंड में अश्की, जापान में हाक्शुन, तुर्की में हप्सू, रोमानिया में हप्सियू, स्वीडन में अस्तो और पुर्तगाल में अच्छिन कहा जाता है छींकने को। है ना मज़ेदार बात। छींक से जुड़ी और बातें हम बताते हैं आपको। छींकने को अंग्रेजी में स्नीज और मेडिकल साइंस में स्टर्न्यूटेशन कहा जाता है। ये एक ऐसी प्रतिक्रिया है जिससे नाक को परेशान करने वाले सूक्ष्म कण या जीव हवा के साथ बाहर निकालने की एक मानक परिभाषा कुछ इस प्रकार दी है। ये नाक और मुंह की सम्मिलित क्रिया के द्वारा अचानक निकली हवा का एक आक्षेप है जो सुनाई देता है, और यह एक खास प्रतिक्रिया है। क्या आप जानते हैं इंसानी नाक की क्षमता इतनी है कि वे प्रतिदिन तकरीबन 2 गिलास म्यूकस या लिसलिसा पदार्थ पैदा कर सकती है ना अच्छी बात। और आप ये भी जानते हैं कि जानवरों में सबसे ज़्यादा छींकने वाली प्राणी इगुआना छिपकली है। वैज्ञानिक कहते हैं कि डायनासोर की वंशज ये विशालकाय छिपकली छींक छींक कर अपने शरीर से कुछ विशेष लवण बाहर फेंकती है, जो भोजन के पाचन के बाद बाई प्रोडक्ट के रूप में बनते हैं। महान वैज्ञानिक थॉमस एडिसन के छींक पर रिसर्च करने के लिए अपने प्रारंभिक मूवी कैमरा का प्रयोग कर फिल्म बनाई थी। छींक का केंद्र या स्नीज सेंटर दिमाग के निचले हिस्से ब्रेन स्टेम होता है। इसमें चोट लगने या गड़बड़ होने से छींकने की क्षमता खत्म हो सकती है। रिसर्च जो हुई है इसमें यह बताया गया है कि एक छींकने वाला 150 को कर सकता है बीमार। रोग फैलाने में छींक बड़ी मददगार होती है। यदि कोई व्यक्ति हवा से फैलने वाले संक्रामक रोग से पीड़ित है और वे बिना कोई सुरक्षा लिए छींकता है, तो आसपास 50 मीटर में
संपर्क में आने वाले लोगों को प्रभावित कर सकता है। यात्रियों और लोगों से भरी जगहों पर की गई छींक रिसर्च में पता चला है कि छींकने की 100 मील प्रति घंटा की तेज़ गति के कारण 5 सेकंड से भी कम समय में रोगाणु छींकने वाले व्यक्ति से प्रसारित होकर 150 लोगों को प्रभावित या बीमार कर सकते हैं। तो दोस्तों, जब भी आप छींकें तो ध्यान रहे अपने मुंह पर कोई न कोई रुमाल या तौलिया ज़रूर रखें, या फिर कोई लोग छींकता है हमारा खुद का भी ध्यान रखें ताकि बीमार लोग छींकने पर बीमारी हमें ग्रसित ना कर पाए। थैंक यू, धन्यवाद। दोस्तों, आज हम एक विशेष आनंदप्रद वीडियो बनाने जा रहे हैं। आशा है आप सबको ये बहुत पसंद आएगा। आप और हम बहुत सी बार अचानक छींक देते हैं, तो छींकना आपका खास क्यों है, इस विषय पर आज हम वीडियो बनाने जा रहे हैं। दुनिया भर में लोग छींकते एक जैसे, लेकिन आवाज़ें अलग अलग निकालते हैं और इसे कहते हैं स्नीज ऑनोमेटोपाइया, जिसका सरल सा मतलब है छींकने में हुई कुदरती आवाज़ जो देश, स्थान और व्यक्ति पर निर्भर कर सकती है। असल में 160 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से आई छींक और कुछ नहीं नाक में घुसे अवांछित सूक्ष्म कणों को बाहर फेंकने के लिए की गई प्रतिक्रिया है, जिस पर हमारा कोई नियंत्रण नहीं होता। भारत में लोग छींकते हैं तो आवाज़ निकलती है आछी, जबकि अमेरिका में कोई छींके तो आवाज़ आती है आछू। आइए देखें दुनिया भर में लोग छींकते समय कैसी अलग अलग आवाज़ें निकालते हैं। छींक के बदले खास प्रतिक्रिया होती है अलग अलग देशों में। आइए देखते हैं। अंग्रेज़ी बोलने वाले लोग अंग्रेज़ छींकने पर कहते हैं ब्लेस यू या गॉड, ईश्वर आप पर कृपा करें। ग्रीक और रोमन में